एकदम वाली पहाड़ी पे जाना है हमें। यहाँ से ट्रैवल करते करते हम यहाँ आ गए भाई, खत्म मतलब किला। बताइएगा कि हमारी गलती क्या है, हम क्या क्या सुधार सकते हैं, ताकि आपको बताइए, ताकि हम अपने कॉन्टेंट को और भी अच्छा करने की कोशिश करें। आप बताइएगा, ठीक है गाइस, जरूर बताइएगा आप लोग अच्छा लगा तो थैंक यू गाइस। अगर आपको हम कुछ कमी लगती है, कुछ ऐसा लगता है तो हमें ये चीज़ करना चाहिए, कुछ ऐसा करना चाहिए, जो भी आपकी डिमांड है गाइस सभी मुझे बताइएगा। हाँ, आपकी डिमांड को वही काम है। घर पे क्या बोल रहे हो? तुम कहाँ जा रहे हो? घर पे क्या हो? शादी में जा रहा हूँ। ये भाई बता रहे हैं कि वो घर पे ये बनाया कि वो शादी में जा रहे हैं। मैं तो गुस्से में बोल रहे कि मैं पता नहीं बता रहा हूँ।
वाली पहाड़ी पे जाना है हमें। यहाँ से ट्रैवल करते करते हम यहाँ आ गए भाई। खत्म, मतलब किलर यार एक तरह से। तो कौन सी पहाड़ी पर है? फाइनली मेरे पैर अड़ गए भाई। एनी भाई चलिए देख सकते हैं गाइस हम कहाँ हैं इस टाइम पर। ओह मेरे को चक्कर से भी आने लगे हैं क्या। देख सकते हैं गाइस कितना खूबसूरत माहौल है वहाँ पर, कितना अच्छा है यहाँ पर। एनी भाई सब कुछ कितना अच्छा सा लग रहा है ना यहाँ करके। देख सकते हैं यहाँ, वहाँ आप देख सकते हैं कितने छोटे छोटे घर हैं वहाँ पर। यहाँ से घर कितने छोटे छोटे दिखाई दे रहे हैं। शायद फ़ोन में नहीं दिख रहा हूँ, फ़ोन में तो शायद मुश्किल से दिखेंगे। आए हाय कितना अच्छा है ना। यानी भाई अगर वहाँ से घर होता तो वहाँ से मेरे को हाथ हिलाते, हेलो क्या हाल है मिस्टर ब्लॉगर 19। यानी भाई कुछ पूरा लद्दाख वाला सीन लग रहा है यार। गाइस आप देख सकते हैं यहाँ का व्यू कितना अच्छा है। मैं कैमरे का तो कुछ कह नहीं सकता गाइस, आंखों से देखने का जो मज़ा है ना वो आंखों से देखने का ही होता है। लिटरली ऊपर वाले ने भी यहाँ से कितनी अच्छी चीज़ें बनाई हैं कि इंसान इससे पूरा जहाँ देख सकता है। अरे हाथ थोड़ा सा अकड़ से गए हैं, थोड़ा इनको भी थोड़ा फ्री कर लेता हूँ। देखते हैं और क्या है।